بسم الله الرحمن الرحيم. بسمه تعالى والصلاة والسلام على رسوله الأعلى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين منبر پاک پر تشریف فرما مقتدر محتشم مکرم معظم علماء ذی الاحترام معزز صاحب نظام عزت کی پردہ نشین حضرتین اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد عشاء سے لے کر آپ کا یہ بہترین پروگرام بنام جشن غوث الفرح اپنی مکمل کامیابیوں کے ساتھ جاری ہے اور بہتر بات یہ ہے کہ انشاءاللہ العزیز اچھے وقت میں اس کو ختم کر لیا جائے گا. بہت اچھا بات. سب سے بہتر بات یہ کہ آپ جگہ جگائے ملے ہو, آپ کو جگانے کی ضرورت ہے. اور آپ کا جلسوں میں ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ جو سو چکے ہیں ان کو جگانا کیسے ہے, اور پھر اپنے آپ کو کیسے جگانا ہے, پھر سنانا کیسا ہے. یہ کئی کئی چیزیں سامنے آ جاتی ہیں. بہتر بات یہ ہے کہ آپ سب سے دار کو جاگے ہوئے ہو. گزارش میں یہ کروں گا کہ بچے بھی بیٹھے ہیں آپ سب ہیں, کہ جتنی دیر بھی سنیں گے محبت خلوص اور اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے سنیں گے. آپ کتنے ہیں یہ ڈیپینڈ نہیں ہے. نیا اللہ کا ذکر, رسول اللہ کا ذکر, اللہ والوں کا ذکر ہو, وہ محفل بڑی ہی ہوتی ہے. چاہے سننے والا کوئی انسان نہ ہو لیکن اللہ کے فرشتے وہاں پر موجود ہوتے ہیں. تو جہاں اللہ اس کے رسول کا ذکر ہوتا ہے وہ محفل بڑی ہی ہوتی ہے. بس گزارش یہ ہے کہ دائیں بائیں سے باتیں بند کر دیں, محبت کے ساتھ سن لیں, ڈسٹرب نہ کریں. ادھر بچے بول رہے ہیں, بیٹا آپ بھی خاموش ہو جاؤ. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے, ان تمام کو سلامت رکھے, آباد رکھے آپ, اور غوث الفرح کی محفل کو سجایا ہے. یہ ہر ایک کی قسمت میں نہیں ہوتا ہے. وہ سے بات فرماتے ہیں میرا نام وہی لیتا ہے جسے میں چاہتا ہوں, بغیر وہ سے بات کی مرضی کے کوئی ان کا نام بھی نہیں لے سکتا. اور حد تو یہ تھی کہ آپ کے دور میں تو جو بغیر وضو کے آپ کا نام لے لیا کرتا تھا وہ ہلاک ہو جایا کرتا, بغیر وضو کے بھی اتنا چلا. بزرگوں نے خدمت مرض کی, حضور تھوڑی سختی کم فرمائیے, اگر بے وضو کوئی نام لے دے تو ہلاک ہو جاتا ہے. خیر مناؤ, حضور غوث پاک کی شان یہ ہے کہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میری مرضی کے بغیر میرا کوئی نام نہیں لے سکتا. اور جو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سچے دل سے پکارتا ہے, آپ ارشاد فرماتے ہیں اگر وہ سات سمندر پار بھی ہو تو میں اس کی مدد کو پہنچتا ہوں. جب آپ یہاں پر آئے ہیں تو سچے دل سے بیٹھے, اور ایسے جلسوں میں آیا کریں تو کچھ نہ کچھ تمنائیں دل میں لے لیا کریں, کچھ نہ کچھ دل میں سوچ لیا کریں. کسی کے پاس اگر بیٹا نہیں ہے تو وہ دل میں یہ تمنا لے کر جلسہ سنا کرے, اللہ میں تیرا, تیرے رسول, تیرے بندوں کا, تیرے ولیوں کا ذکر سن رہا ہوں. اس جلسے کے صدقے, ان علماء کے صدقے مجھے بیٹا عطا کر دے. میرا ایمان کہتا ہے اللہ پاک اس کو بیٹا عطا کر دے. جو بھی آپ کی پرابلم ہو, جو بھی آپ کی پریشانی ہو, تو کچھ نہ کچھ نیک تمنا آپ اپنے دل میں لے لیا کریں.
अल्लाह पाक ऐसी महफिलों में दुआओं को कबूल फरमाता है और बेहतरीन सवाल उसको मिलता है। इंतहाई अकीदत मोहब्बत ईमानदाराना अंदाज में दुरूद शरीफ पर नजराना पेश करें, पढ़िए बाबा اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الصلاه والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم। जब से दरबार गौस वरा मिल गया, जन्नती रास्ते का पता मिल गया, गौस आलम मिले तो मुस्तफा मिल गए, मुस्तफा मिल गए तो खुदा मिल गया। बोल दो जरा सुभान अल्लाह, बोल दीजिए सुभान अल्लाह। और कश्ती दीन हक की डूब सकती नहीं, जो मज़हब इस्लाम को शब रोज मिटाने की कोशिश करते हैं, जो मज़हब इस्लाम को टारगेट करने की कोशिश करती है, मिटाने की कोशिश करती है, मेरा ओपनली चैलेंज उनको, कश्ती दीन हक की डूब सकती नहीं, गौसे आज़म से जब ना खुदा मिल गया। और शेख बगदाद की अल्लाह ने क्या शान आली है कि 12 बरस की डूबी हुई कश्ती निकाली है। और हमारे गौस ने बचपन में वो जो हर दिखाए, हम बच्चे थे हमने भी कुछ खेला, आप बच्चे होंगे आप भी कुछ खेल खेलते होंगे, ये बच्चे भी कुछ खेल खेलते होंगे। आपको और हमारे खेल क्या होते हैं, क्रिकेट होता है, फुटबॉल होता है, वॉलीबॉल होता है, चिड़िया बल्ला होता है, इसके अलावा बहुत सारे काम है, कुछ लोग ताश खेलते हैं, कुछ लोग बग्गी बाग मारते हैं, यहाँ पर होता है बग्गी बाग होता है, 50-60 साल की उम्र में लेकिन बग्गी बांधते हुए नजर आते हैं चौराहों पे बैठ के, जो उसने वो बग्गी बहुत अच्छी बांधता, उसकी बग्गी कोई नहीं खोलता। 60 साल का होगा, ना नमाज का पता है, ना अजान का पता है, ना वक्त का पता है, किसी चीज का मतलब नहीं है। जब बग्गी और बग्गा बांधने पे बैठा है उसको बांध कर ही रहता है। मैं एक बात कहता हूँ, अल्लाह अकबर कबीरा, तुम्हारी बग्गी तो चिनौनी की सरजमी पे या सैकनी की सरजमी पर कोई खोल सकता है, तुम्हारी बंधी हुई हो सकता है, तुमसे माहिर हो, लेकिन जिस दिन इज़राइल अलैहिस्सलाम ने तुम्हारी बग्गी बांध दी फिर कोई नहीं खोल सकता है, उनका मतलब कोई नहीं खोलता। वो लास्ट बंदिश होगी, वो लास्ट फाउंडेशन होगी, और जिस दिन उनकी बंदिश बढ़ गई फिर समझ लो सारा काम बिल्कुल काम खत्म है। 50-50 साल की उम्र में, 40-40 साल की उम्र में, 60-60 साल की उम्र में, ना दान का होश, ना नमाज का होश है, पक्के मुसलमान है, सच्चे मुसलमान, नाक बहुत लंबी है, कई कई किलोमीटर की है, अल्लाह अकबर कबीरा। इन सारे कामों में ये भी देख लो अल्लाह की नाराजगी का सबब है या नहीं है, कि अल्लाह को ये चीजें नाराज करती हैं या नहीं करती हैं। अल्लाह अल्लाह, तो हमारा खेल और आपका खेल और, लेकिन बगदाद के गौसे आजम जब बच्चे थे हमने पूछा क्या आप भी खेल खेलते थे क्या, तो पता ये लगा गौसे पाक कोई आम खेल नहीं खेलते थे, वो मौत और जिंदगी का खेल खेलते थे। बोलो जरा सुभान अल्लाह, वो मौत और जिंदगी का खेल खेलते थे। जिसे कहा मर जा तो मर गया, और मयूर ने ठोकर लगा दी तो वो उठ के खड़ा हो गया, ऐसा खेल खेलते थे। यानी जिसे छो चाहा मरे हुए को जिंदा कर दिया और जिंदे को मार दिया। शायर कहता है हमारे गौस ने बचपन में वो जौहर दिखाए हैं, जिस कालीन में चाहा रूह डाली है निकाली है, जिस कालीन में चाहा रूह डाली है निकाली है। अच्छा आवाज तो आपकी समझ में आ रही है, तेज तो नहीं हो रही है, तेज तो नहीं हो रही है, हाँ माशाल्लाह इनका साउंड अब अच्छा हो रहा है, इन्होंने मेरे लिए स्पेशल लगा दिया, चाहे मेरे कहने से लग रहा है, अल्लाह इनमें बरकत ही अता फरमाए, बोल देते रहो अल्लाह। हां ठीक है सिस्टम, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। जरा मुस्कुरा के बोले जरा सुभान अल्लाह, मुस्कुराने से बीमारियां दूर होती, मुस्कुराते रहा करो, ये नहीं किसी की मार देगी जिंदो नहीं में ऊंची बनती हुई, तो साहब चेहरे का जुगड़ा भी अल्लाह पड़ा ऐसा है सड़क टमाटर यार, इसकी बन क्यों रही है, मेरे तो 5 लड़के हैं, दिल्ली में काम करता है, खाजरा करता है, खाजरा करता है, यार दिल तो बनी रही, इसकी कैसे बन रही है, तो कुछ करता ही नहीं, पता नहीं कहाँ से आ गया, पता नहीं कहाँ, वो रात दिन इसी में सुन गया, अपने खून का पानी कर रख लिया, ऐसी बात पता नहीं कहाँ से आ गया, पता नहीं कहाँ से आ गया, पता नहीं कहाँ से आ गया। मेरे भाई किसी की इमारत देख के, किसी का रहन सहन खान पीन देख के चलन करने की, हसर करने की जरूरत नहीं है। अल्लाह किसी को दे मेरी और आपकी औकात क्या कोई रोक ले, कोई रोक सकता नहीं, रोक सकता है ना, हसद मत करो बल्कि दुआ करो अल्लाह इसे इतना दिया है और दे और दे और दे। जब तुम अपने पड़ोसियों के लिए, बस्ती वालों के लिए दुआ करोगे, रब की रहमत को जोश आएगा, मेरा बंदा कितना बड़ा साबिर है, मेरा बंदा कितना बड़ा शाकिर है, अल्लाह की रहमत को जोश आएगा, अल्लाह पाक उसके सदके तुम्हें भी अता फरमाएगा, तुम्हारे भी कारोबार में बरकत अता फरमाएगा। आला हजरत कहते हैं बा का मर्तबा है गौसे वाला तेरा,
ऊंचे ऊंचों के सरों से है कदम आला तेरा, सर भला कोई क्या जाने के है कैसा तेरा, ओलिया मलते हैं आंखें वो है तनवा तेरा, तेरी सरकार में लाता है रजा उसको सभी जो मेरा बोझ है और लाडला बेटा तेरा। अब जरा सुनिए आप, मैंने जिस आयत को मोसे सुखन बनाया है उसका तर्जमा सुनिए और बात आगे बढ़ाते हैं। जब तक आप सुनोगे सुनाऊंगा इंशाल्लाह, फजर तक सुनोगे तो फजर तक सुनाऊंगा, सुनोगे फजर तक इंशाल्लाह। अरे फजर के नाम से तो बस 10-12 मिनट में मेरा काम खराब है। पीछे वाले कह रहे हैं हमने वादा नहीं करा, तुमने करा, आगे वाले तुम ही जानिए, हम तो बस थोड़ी देर में उठ के चले जाएंगे। छोड़ के जाओगे क्या? जाओगे छोड़ के? फजर के बाद फिर शुरू होगा जो तक, तो ये बड़ी अच्छी बात है, आपने बक्से शुरू किया और इंशाल्लाह बक्से खत्म हो जाएगा। अब सुने अल्लाह पाक कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून। जो अल्लाह वाले हैं ना, ना उन्हें कोई खौफ, उन्हें कोई रंजीदा, वो बेखौफ व हिरास रहते हैं, अल्लाह वाले जो होते हैं। हाँ, आप कहो कि अल्लाह वालों की हिस्ट्री हमने सुनी, अल्लाह वाले तो बहुत डरते हैं, और कुरान की आयत पेश की अल्लाह वाले डरते नहीं है। उनके चेहरे पे किसी तरह की शिकनियां, किसी तरह का हुस्न मलाल होता नहीं है। कुरान के अलावा है अल्लाह वाले डरते नहीं। आप कहेंगे हमने बहुत सारे वाकियात सुने, देखा भी, अल्लाह वाले तो रातों दिन रोते हैं, वो तो गिड़गिड़ाते हैं, आओ बुका करते हैं, लेकिन कुरान कहता है वो किसी से डरते नहीं है। हाँ हाँ, मैं कहता हूँ कुरान सच कहता है, इसलिए अल्लाह वाले किसी से भी डरते हैं, रोते हैं तो सिर्फ परवरदिगार के सामने रोते हैं, किसी दुनियादार के सामने नहीं रोते। चाहे सत्ता हो, चाहे हुकूमत हो, चाहे हाकिम हो, कोई भी हो, अल्लाह वाले कभी भी किसी से डरते नहीं है। अगर वो डरते हैं तो सिर्फ अल्लाह से डरते हैं, अगर उन्हें कोई हया होती है तो सिर्फ नबी की हया होती है, नबी से मुलाकात की हया होती है, बाकी किसी से नहीं डरते हैं। अब साहब, अब अल्लाह वाला कहेंगे किसे, वली कहते किसे, यूं तो आपको नगर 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 फेरे मिल जाएंगे, हैं मुरीद जिसे चाहे अल्लाह का वली बनाते हैं, बड़े बड़े हाई फाई मुरीद ना, तो जिसे चाहे अल्लाह का वली बनाते हैं। जब ये करामतें गिनवाने पाते हैं तो बड़ी बड़ी खतरनाक करामतें गिनवाते हैं। जिस पर मत करिए, आप सुनिए मुझे बता, वली कहेंगे किसे, वली की डेफिनेशन क्या है, वली की तारीफ क्या, वली की पहचान क्या, वली कहेंगे किसे, जो हाथ पैरों में, जो तत्तर सुंडियों में लूट जा पाएंगे, क्या अल्लाह का वली है, इधर तो बच गया, क्या अल्लाह का वली है, तत्तर सुंडियों में लूट जा पाएंगे, क्या अल्लाह का वली है, जिसने बड़े बाल रख लिए, क्या अल्लाह का वली है, लाल किले झुके खुंभे में आ जाए, क्या अल्लाह का वली है, लोगों को प्रोपेगेंडा करके दिखाए, क्या अल्लाह का वली है, अल्लाह के वली की पहचान क्या, जो एक टाइम की नमाज के करीब ना जाए, क्या अल्लाह का वली है, फजर छोड़े, जोहर छोड़े, असर छोड़े, मगरिब छोड़े, ईशा छोड़े, क्या अल्लाह का वली है, चेहरे पे दाढ़ी ना रखे, क्या अल्लाह का वली है, इल्म से बिल्कुल खाली हो, क्या अल्लाह का वली है, उलमा की तौहीन करे, क्या अल्लाह का वली है, इमामों का मुकाबला करे, क्या अल्लाह का वली है, हरगिज नहीं। वली कहते किसे, कुरान की आयत हमें बताती है, सबसे पहली शर्त क्या है, अल्लज़ीन आमनू, वली के लिए सबसे पहली शर्त यह है कि वो मोमिन हो, ईमान वाला हो। खैर मोमिन अल्लाह का वली, खैर मोमिन अल्लाह का वली नहीं हो सकता, चाहे आसमान पे उड़कर दिखाए, चाहे कितने भी तरह पकड़ के दिखाए, उसकी करामत नहीं, उसकी नजरबंदी होगी, उसका धोखा होगा, उसकी मक्कारी होगी, उसकी परहेजकारी होगी। इसलिए वली होने के लिए पहली कंडीशन यह है कि वो ईमान वाला हो। अब हर ईमान वाला भी अल्लाह का वली नहीं है। आपको हम ईमान वाले, हम कहें हम ईमान वाले, चोरी करता है ईमान वाला है, नमाज नहीं पढ़ता है ईमान वाला है, चुगलखोरी करता है ईमान वाला है, अय्याशी करता है ईमान वाला है, नगर नगर ठगर ठगर फिरता है ईमान वाला, कहे मैं अल्लाह का वली हूँ, हर दिन नहीं कबूल किया जाएगा। कुरान दूसरी शर्त बयान करता है, कुरान दूसरी कंडीशन बयान करता है, कुरान कहता है वकानु यत्तकून, अल्लाह का वली होने के लिए ईमान वाले के साथ साथ शर्त ये भी है कि अल्लाह से डरता भी हो। बोलो अल्लाह से डरता भी हो। आप कहोगे हजरत हम अल्लाह से डरते हैं, मैं कहूंगा कैसे अल्लाह से डरते हो भाई, फजर में तू सोता है, जोहर में खेत में मिलता है, असर में कलियों में मिलता है, मगरिब में खाने में मशगूल है, ईशा बातों में मशगूल है, उन्हें 5 टाइम की नमाज छोड़ दी, चेहरे पे तेरे दाढ़ी नहीं है, सच तू नहीं बोलता है, पूरा दिन अगर 100 मरतबा बोलता है, 98
गीबत, पुला नहीं ये कर दिया और सीना चौड़ा करके कहता मैं अल्लाह से डरता हूँ, मैं कहूंगा कैसे अल्लाह से डरता है। अगर तू कोई बोल बोलता है तो पूरी नहीं बोलता, उस पर ठंडी मारता है। अगर तू बोलता है तो सुन्नी बोलता बन के झूठ बोलता है। तो अगर तू पहनता है अपने जिस्म पर लिबास, इस्लामिक लिबास नहीं पहनता बल्कि अंग्रेजों का लिबास पहनता हुआ नजर आता, तेरा खाना पीना रहन सहन चाल चलन बोल बेल अमल तेरी हर अदा, तेरा हर अदा अल्लाह अल्लाह खैरों से मिलती जुलती नजर आती है। और कहता अल्लाह से डरता है, अल्लाह से डरता है, अल्लाह से डरता है। कैसे अल्लाह से डरता है? आज अगर चोर से पूछो कहोगा अल्लाह से डरता है, डकैत से पूछो कहेगा अल्लाह से डरता है, शहाबी से पूछो तो कहेगा अल्लाह से डरता है, अगर अय्याश से पूछो तो कहेगा अल्लाह से डरता है, फिर नमाजी से पूछो तो कहेगा अल्लाह से डरता है, सबसे पूछ लो कहेगा अल्लाह से डरता है। मैंने कहा कुरान समझ में नहीं आ रहा, अब तू बता अल्लाह से कौन डरता है? तो कुरान की दूसरी आयत कहती है इन्नमा यख्शल्लाहा मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह से अगर कोई डरता है तो बंदों में वो उलमा की जमात है, वो मौलवियों की जमात है, वो मुफ्तियों की जमात है। अब आप कहोगे हजरत ये बात भी सही नहीं है, हमने बहुत सारे हाफिजों को देखा चेहरे पे दाढ़ी नहीं है, हमने बहुत सारे आलिमों को देखा है कि झूठ बोलते हुए नजर आते हैं, हमने बहुत सारे मौलवियों को देखा है अल्लाह अल्लाह धोखा धड़ी करते हैं। तो ये मत समझ रहा हर हाफिज अल्लाह का वली है, ये भी मत समझ रहा हर आली अल्लाह का वली है, ये भी मत समझ रहा हर मौलवी अल्लाह का वली है, ये भी मत समझ रहा हर आलिम फाजिल मुफ्ती मुहदीस अल्लाह का वली है। हर गिर नहीं बल्कि कुरान ये कहता है कज़िया में भी करता हूँ, नतीजा ये निकलता है जो मोमिन भी हो आलिम भी हो अपने इल्म पे अमल करता भी हो अल्लाह से भी डरता हो कुरान के हराम पे हराम को समझ कर उस पर अमल करता हो और हलाल को हलाल समझ कर उस पर अमल करता हो जिसमें ये तीन सूरतें पाली जाए समझ लो वही अल्लाह का वली वही अल्लाह का दोस्त। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत हुजूर सैयद अकबर में साहब किबला, जश्न गौसुल बरा, नारे तकबीर, नारे रिसालत। इसकी धुन खत्म कर दिए उमर साहब ने, इसकी धुन खत्म कर दी शायद आपने जी। बोलिए जरा सुभान अल्लाह, इंशाल्लाह अब समझ में आएगा। बोलिए जरा सुभान अल्लाह, अल्लाह का वली को और सूफिया फरमाते हैं जिसका दिल इश्क़े रसूल का मदीना बन जाए समझ लो अल्लाह का वली है। एक आसान सी तारीफ बता दूं, पहचान अगर सुनना चाह रहे हो याद रखोगे इंशाल्लाह अपनी जिंदगी में। सूफिया फरमाती है अल्लाह का वली वो है जिसका चेहरा देख के खुदा याद आ जाए। बोल दो यार सुभान अल्लाह, ये तो बिल्कुल सरल सी बात है ना, आसान सी बात है ना। ये नहीं पीर ऐसा पकड़ा के नमाज पढ़ता था नमाज पढ़नी छोड़ दी, फिर ऐसा पकड़ा पहले मौलवियों से ताल्लुक रखता था इमामों की तोहीन करने लगा। हर किसी ने पीर कैसा हो, अल्लाह का वली कौन होता जिसका चेहरा देख के खुदा याद आ जाए। नगर नगर दगर दगर फिरते हैं, नमाज देखते हैं इनकी इल्म से बिल्कुल दूर। हजरत हमारे पीर साहब बहुत पहुंचे हुए बताओ वही कब होते हैं मुरीद, जब होते हैं जब कारोबार नहीं चलता है, मुरीद जब होते हैं जब बिल्डिंग नहीं बनती है, बोले यार मुरीद हो लो किसी की, किसी के पीर साहब आदेश देंगे बिल्डिंग बन जाएगी, पीर साहब कोई ऐसा नुस्खा देंगे कि कारोबार चल जाएगा हैं। और पीर साहब तुमसे ज्यादा चलाक हैं, वो ये सोच रहे हैं कोई मोटी मोटी फजाल मोटा लिफाफा मिल जाए मेरी बिल्डिंग बन जाए। जिनका लिफाफा मोटा उनसे पहले उठा, जिनके पास पैसा नहीं उनको धुतका दिया जाए, उनकी कोई शनाख्त नहीं, उनकी कोई पहचान नहीं। अल्लाह अकबर कबीरा, कोई कितना बड़ा पीर हो क्या मेरे नबी से बढ़कर हो सकता है? मदीने वाले मुस्तफा ने अमीरों से ज्यादा गरीबों को फौकियत दी है, गरीबों से मुसाफा करके उनके हाथ में जो शक्तियां, फावड़ा चलाने के बाद में जो शक्तियां, एक सियाबी थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में सब लोग मुसाफा कर रहे थे, एक गरीब सियाबी थे, उन्होंने हाथ बढ़ा के पीछे को खींच लिया, अल्लाह के रसूल ने देख लिया, इशारा फरमाया ये मेरे गुलाम ये मेरे सियाबी पीछे को हाथ क्यों खींच रहे हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जब उनसे मुसाफा किया, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया ये आपकी इस जाति ये जरा सख्त क्यों, जब फावड़ा चलाते किसानों का आपको मालूम होगा ना ये जरा बड़ी सख्त होती है। हाँ एक दिन हमारे साथ कोई नहीं था तो हमने टायर खोल लिया था एक घंटे में, तो बोला तो हाथ सख्त हो गया, भैया काम करना मजदूरी करना आसान नहीं है,
और ये काम भी करना आसान नहीं जो हम कर रहे हैं। वही जिस्मानी मेहनत होती है, वही दिमागी मेहनत होती है। हाँ, सबका काम अलग अलग है। ना मैं कंप्लीट हूँ अपने आप में, ना आप कंप्लीट हैं अपने आप में। मैं बोल सकता हूँ इस माइक पे, लेकिन इसको बना नहीं सकता हूँ। मैं इस कुर्सी पे बैठ सकता हूँ, लेकिन इसको बना नहीं सकता हूँ। मैं तुम्हारा मोहताज हूँ, इस मशीन में नहीं का मोहताज। इसलिए आप हमारे मोहताज, हम आपके मोहताज। जो जात किसी की मोहताज नहीं, उसे अल्लाह कहा जाता है, उसे रब करीम कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे गुलाम, यहाँ की ये जगह काली कैसी हो रही है, ये जगह सख्त कैसे है। अल्लाह अल्लाह सिहाबी कहने लगे, या रसूल अल्लाह, जंगलों में काम करता हूँ, भावड़ा चलाता हूँ, मेहनत मशक्कत करता हूँ, इस वजह से यहाँ की जगह सख्त हो गई है। मदीने वाले मुस्तफा ने उस गुलाम के करीब के हाथों को छुआ, आंखों में आंसू आ गए। तो मदीने वाले मुस्तफा ने गरीबों को धुकारा नहीं है, बल्कि गरीबों को सीने से लगाया है। तभी तो बरेली का इमाम कहता है, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नस्र के आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, जश्ने गुस्ल वला, हुजूर सैयद अफरोज मियां साहब किबला, नारे तकबीर, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मदीने वाले मुस्तफा ने, आपके और हमारे नबी ने पूरी दुनिया के जीने का मिजाज किया है। जब मस्जिद बनाई जा रही थी ना, हर सिहाबी अल्लाह अल्लाह पत्थर उठाकर ले जा रहे थे चिनाई के लिए। मदीने वाले मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब एक एक लेके जा रहे थे, आपके और हमारे नबी दो दो लेके जा रहे थे। बोलो जरा सुभान अल्लाह। अर्ज करता है एक सिहाबी, अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह, आप काहे कष्ट करते हैं, आपकी मुशक्कत में पड़ते हैं। मदीने वाले मुस्तफा ने इरशाद फरमाया, क्या मैं इंसान नहीं हूँ? बोलिए जरा सुभान अल्लाह। हाकिम हो तो ऐसा, बादशाह हो तो ऐसा, लीडर हो तो ऐसा। ऐसा नहीं, अगर आज के दौर में थोड़ा सा कुछ बन जाए ना, थोड़ा सा कुछ बन जाए, अगर मिंबर भी बन गया तो किसी से बात थोड़ी कर गया। ऐसा दूसरा मिनिस्टर बन गया, मिंबर ये बन गया, थोड़े से मिंबर या तो किसी से बात करने के लिए तैयार थोड़ी है। इलेक्शन से पहले तो यह है कि बस एक बार दिखा दो, चाहे सैपनी वाला नहीं, दिल्ली वाला रोड पड़वा लो, कैपिटल पठानी वाला पड़वा दो, मगर एक बार दिखा दो, जिता तो दो, कुछ नहीं ले लो, वादा कैसे ले दो। एक जगह लेकर ही आए, कहने लगे जो चाहो करवा लो, बस एक बार दिखा दो। तो बस्ती वालों ने कहा, करोगे कहाँ, बताओ क्या काम की जरूरत है? बोले हमारे गांव में कब्रिस्तान नहीं है, बोले एक बार दिखा दो तो घर घर कब्रिस्तान बनवा देंगे। बोले भैया खुदा माफ करे, घर घर कब्रिस्तान बनवाने का अल्लाह खैर करे, अभी से इसके राते के जोश को होश को बैठे, कुछ भी करवा लो, कुछ भी करवा लो, कुछ भी करवा लो, और थोड़ा सा मनसब मिल जाए, थोड़ा सा अगर अल्लाह अता कर दे, फिर इंसान इतराता है, इंसान अल्लाह के एटीट्यूड में रहता है, इंसान अपने आप को खुश समझता है, अल्लाह ऊपर कबीरा। मगर याद रखो, अपना सीना छोड़ के ये मत कहो, ये मेरी बिल्डिंग बनी है, मैंने 100 बीघा जमीन खरीदी है, आज जो मेरी सैलरी में मार्केट नजर आ रही है, इस वजह से है कि मेरा एक बच्चा डॉक्टर है, इस वजह से है मेरा एक बच्चा इंजीनियर है, इस वजह से है मेरा एक बच्चा प्रोफेसर है। ये हर किस मत कहो, कोई पूछ ले ये प्रॉपर्टी कैसे इकट्ठी हुई है, इमारत कैसे बनी है। अपने बच्चों पे फख्र मत कर, बल्कि सीना छोड़ कर के कह, अल्लाह पाक ने पिछली जिंदगी में गरीब रखा था, उसकी गुर्बत पे खुश था, आज अल्लाह ने अमीर बनाया है, तो दूसरी रजा पे राजी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये बच्चों की कमाई नहीं, ये तो मेरे रब का कलम और फजल है। डराने की जरूरत नहीं है कि मेरा बेटा ये है, मेरा बेटा ये, मेरा बेटा, तब ये रुमान नहीं, बल्कि कहो ये तो अल्लाह पाक का कर्म है, ये तो अल्लाह पाक का एहसान है कि अल्लाह पाक ने आज खुशहाली अता फरमाई, ये अल्लाह पाक का कर्म है। अल्लाह अल्लाह, थोड़े से कुछ बन जाओ, मिलने के लिए अपॉइंटमेंट देना पड़ती है कि जनाब 10 बजे उठेंगे, उसके बाद मुलाकात होगी। अल्लाह ऊपर कबीरा। इस शाम को पढ़िए तो सही, हजरत अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु तआला, जिनकी हुकूमत आज से ज्यादा दुनिया पर थी, कितनी एक खिता नहीं, एक मुल्क नहीं, आज से ज्यादा दुनिया पर हुकूमत, और ऐसी हुकूमत शैतान बलवान के आदम का नाम सुन ले तो घबरा कर भाग जाए। वो फारूक के आदम जो मुराद मुस्तफा है, खलीफा कौम है, उमर फारूक के आलम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के
नंबर से कुरान करीम की कई आयतें नाज़िल हुई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशवरा फरमाते थे उमर फारूक का रजी अल्लाह तआला। वो जब ईमान ले आए ना तलवार को हवा में लहराया, अब नमाजें छुपकर नहीं पढ़ी जाएंगी। उमर ईमान ले आया है, अब नमाजें खुलकर पढ़ी जाए। उमर गए तो नबी को मार रहे थे, मजहब इस्लाम को खत्म करने गए थे कि हाँ यार गया तो था और मक्का वालों ने फाउंडेशन भी लगाया था। उमर कुछ भी कर लेना लेकिन नबी का मुखड़ा मत देखना, नबी का चेहरा मत देखना। मैं तो देखने गया था, जब देखने गया मेरी नजर मदीने वाले मुस्तफा के चेहरे पे पड़ी, उनका गुलाम बन के रह गया। मैं जाने अल्लाह ने मुस्तफा के चेहरे पे कौन सी कशिश रखी। वो उमर फारूक के आदमी, और पता है हुकूमत पूरी आधी से ज्यादा दुनिया पर है लेकिन सोते कहाँ है? जंगल में मिट्टी के ढेरों पे। बोलो यार, मिट्टी के ढेरों पे तकिया, मिट्टी के ढेर। कौन थोड़ा सा कुछ बन जाए तो इंसान कर। जिनकी आधी से ज्यादा दुनिया पर हुकूमत है, कोई गार्ड नहीं, कोई मुहाफिज नहीं, कोई शूटर पास में नहीं, किसी के हाथ में अरगन नहीं। बादशाह ने भेजा के जाओ देखो तो सही, अमीरुल मोमिनीन जो आधी से ज्यादा दुनिया पर हुकूमत करता है कितनी शान के साथ रहता है। जब कासिम ने आकर पूछा ये बताओ अमीरुल मोमिनीन और फारूक आलम का घर कौन सा, किसी ने बताया ये देखकर हैरान रह गया, छप्परों का घर अमीरुल मोमिनीन का, जिसकी हुकूमत आधी से ज्यादा दुनिया पर है उसका छप्पर वाला घर। मैंने सोचा था बहुत बड़ी इमारत होगी, बिल्डिंग होगी, काम मिलेंगे कहां कि जंगल में चले जाओ। जंगल में जाके देखा, किसी से पूछा ये बताओ अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आजम है कहां। बोले ये जो लेटे हुए देख रहे हो ना, ये अमीरुल मोमिनीन है। कब मिट्टी में लेटा है बादशाह, कपड़े में अल्लाह अल्लाह कोई शहाना लिबास नहीं, मिट्टी का तकिया, ढेरों का तकिया सर के नीचे। कासिद हाथ छोड़ के कहने लगा उमर मुहाफिज कहां है तुम्हारा, शूटर कहां है, गार्ड कहां है तुम्हारा गार्ड। काम तो कोई गार्ड नहीं रखती, काम मुझसे कर नहीं लगता है क्या? तुम अमीरुल मोमिनीन हो, उमर फारूक के आजम हो, आधी से ज्यादा दुनिया पर हुकूमत करते हो, डर नहीं लगता? क्या सुन, मेरा ईमान है अगर मौत आ गई कोई बचा नहीं सकता, और मौत से पहले कोई उमर को मार नहीं सकता। हमें शूटर या कलर की जरूरत नहीं, मुहाफिज की जरूरत नहीं, हमारी इबादत करने के लिए अल्लाह काफी है, रसूलुल्लाह काफी। ये है इस्लाम, ये है मजहब इस्लाम, ये है हमारा पाकीज़ा रिलीजन, और यही उमर फारूक के आदम रज़ी अल्लाह ताला अल्लाह वक्र कर गया। एक बुढ़िया थी, नाबीना थी, उसके घर में कोई औलाद भी नहीं थी, शोहर भी नहीं था। हजरत उमर फारूक के आदम रज़ी अल्लाह ताला को पता लगा, समझ में तो आ रही है आपके, पता लगा कि एक नाबीना एक बुढ़िया एक शरीफा अल्लाह वक्र आपके अंधेरे में उसके घर पर। वो कहने लगे शरीफा अगर तुम्हारी इजाजत हो तो मैं तुम्हारे घर का काम कर दिया करूं। दिन के उजाले में नहीं, कहां गए? रात के अंधेरे में, तारीकी में। बुढ़िया ने पूछा नौजवान है कौन, नाम तो बता दे। ये बुढ़ी माँ तुझे काम की जरूरत है, नाम की जरूरत नहीं, तुझे जो करवाना हो करूं। तू ज़ईफ है, आंखों से दिखता नहीं है, परेशान होती है, तेरे घर में कोई औलाद नहीं है, तेरा शोहर नहीं है। मैं तेरे लिए खाने का इंतजाम करके जाऊंगा, मैं हर रात तेरे लिए कुएं से पानी भर के लाया करूंगा, मैं तेरे घर में सफाई सुथराई झाड़ू भी मार। अल्लाह ऊपर कभी बुढ़िया ने कहा ठीक, अल्लाह ये कितना नेक बंदा है, जिन ज़ईफ है गरीब का ख्याल रख रहा है। आज के दौर में मौका मिल जाए कोई देख ले जाए कि घर में कोई नहीं है तो एक दो टाइम का खाना खिला के एकदम अंगूठा लगा देगा, जो भी जमीन होगी अगर सो गई होगी अंगूठा ठेक कर अंगूठा। अल्लाह
एक सिहारी ने देखा यार ये उमर फारूक आजम हरदा के घर में क्यों जाते हैं, आखिरकार वजह कह रहे थे तो रखना हर रात इस घर में जाते क्यों है। अल्लाह अल्लाह वो हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के घर में रख गए कि यार मैं देखूंगा सही ये हर रात इस घर में आते क्यों और रात को कुछ देर रुकते वापस चले जाते हैं अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आजम। अल्लाह अल्लाह वो देखते रहे कई रातें हो गई, जब उमर फारूक आजम घर से निकल रहे ना अब ये सियादी उस घर में दाखिल हुआ था ए ज़ैफा, घर में एक ज़ैफा थी उसके अलावा कोई नहीं, उसको भी आंखों से दिखता नहीं था कि ये बता ये नौजवान तेरे घर में आता क्यों है और करता क्या है। कहीं ये नौजवान मेरे घर में इसलिए आता है मुझे पानी भर के ला के देता है, मेरे लिए खाने का इंतजाम करता है, मेरे घर में सफाई सफाई करता और चला जाता है। सियादी ने सुना हक्का पक्का रह गए अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आजम बादशाह खलीफा दोनों में सहीफा का काम अपने हाथों से करके जाते हैं, किसी खादिम से नहीं करवाते हैं, किसी नौकर से नहीं करवाते, खुद करके जाते हैं। कहा है बूढ़ी माँ सहीफा क्या तुझे उस नौजवान का नाम पता है, क्या उसका हुलिया पता है, क्या उसके बारे में तू कुछ जानती है। नौजवान ने जब इतना कहा बूढ़ी माँ कहने लगी मैंने पूछा था मुझसे नौजवान ने कहा बूढ़ी माँ मेरा नाम मत पूछ ये बता काम क्या है। सुभान अल्लाह मैं तो नहीं जानती। सिहाबी ने कहा क्या जानना चाहती है। नौजवान बता कौन है, ये तो पता नहीं है कौन लेकिन है जो भी है बहुत अच्छा है बहुत मेरे घर का काम करके जाता है बगैर लालच के। कहा बुढ़िया अपने सीने पे हाथ रख ले कहीं कलेजा मुंह को ना आ जाए कहीं दिल बाहर ना निकल जाए। बुढ़िया ने कहा सही को ने कहा बता तो सही। सिहाबी ने कहा जो तेरे घर में नौजवान आता है वो कोई आम नौजवान नहीं खलीफा वो मुरादे मुस्तफा अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आजम है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाह अल्लाह। बुढ़िया ने सुना हक्का पक्का रह गई है अल्लाह जो अमीरुल मोमिनीन है आदि से ज्यादा दुनिया पर हुकूमत करता है वो मेरे घर की सफाई करता है मेरे खाने के लिए इंतजाम करता है मुझे कुएं से पानी भर के ला के देता है। ए अल्लाह उमर को सलामत रख उमर की हुकूमत को सलामत रख। ए अल्लाह बादशाह हो तो उमर जैसा हो तो मैं कहूंगा काश अगर हमारे लीडर उमर फारूक आजम की सीरत पे अमल करने लगे दुनिया से भुखमरी खत्म हो जाए गरीबी खत्म। नारे तकबीर नारे रिसाल मसलके आला हजरत उलमाए अहले सुन्नत हुजूर सैयद अफरोज मियां साहब किबला नारे तकबीर जिंदाबाद जिंदाबाद। और आज के दौर में तो अगर थोड़ा सा भी करेगा जैसे जा रहे आ रहे कोई कंबल बांटने लगे कंबल वही 70-80 रुपए वाले ये कोई थोड़े रहे कंबल बांटने लगे तो कम से कम 5-6 तो पत्रकारों को बुला लें हैं बदल दो मोबाइल एक इधर से एक उधर से एक केला भी दे रहा है तो कई कई बार फोटो खींच रहा है उसे भी कई कई लोग हाथ पकड़ के दे रहे हैं केले मदद कर रहे हैं। हम शोहरत चाहते हैं हम दिखावा करते हैं पब्लिसिटी चाहते हैं एम्प्लॉई बढ़ जाए और फेसबुक का अलग डालेगा ट्विटर का अलग डालेगा कि आज मैंने कंबल बांटे हैं इंस्टा का अलग डालेगा कि फला साहब ने आज कंबल बांटे हैं अखबार में भी आएगा कि फला साहब ने कंबल बांटे हैं। ये इंसान एक बात जरा दिल से सोचो अगर हमारी माँ बहने दरबार में खड़ी हों और कोई उनका फोटो लेके सोशल मीडिया पर डालने कोई बर्दाश्त करेगा तो किसी की गरीबी का फायदा मत उठाओ किसी की माँ बहनों की इज्जत को नीलाम मत करो। हो सकता है कल वो दिन भी आ जाए तेरी बहन और तेरी माँ इस कतार में खड़ी हो बड़े बड़े अच्छे बादशाह फकीर बन गए। इसलिए अगर किसी की मदद करनी है अगर किसी की हेल्प करनी है तो दिखा कर मत करो जब रात की तारीखी हो किसी के घर में जो उसकी जरूरत के मुताबिक सामान आप फेंक दे घर वाले को भी ना पता चले कि सामान देने वाला कौन है देने वाला तू हो तेरा रब देखने वाला तेरी अता को। अगर ये पोजीशन हो जाए तब हम
पाके जाने वाले हैं। मैं बात बता रहा था, दूसरी तरफ चले गए। आप परेशान तो नहीं हो रहे? नहीं नहीं। हुजूर होसे पाक रजी अल्लाह तआला, और अजीब इतना हाल है सिस्टम पीर मुरीद जी का, तो बहुत ही खतरनाक हाल है। अल्लाह अकबर कबीरा। मतलब मुरीद ऐसे भी करामतें बयान करते हैं, बोले हमारे पीर बहुत पहुंचा, मैं कितने बोले मेरे कुत्ते पे लात मार दी, वो जिंदा हो गया। मैंने कहा जैसा पीर है वैसे करामतें बयान करता, करामतें कुत्ते की नजर आ रही है। ऐसी ऐसी करामतें जाने में लेके ऐसी उन्नी करामत है, जैसे मुरी मुरंदोर है। अल्लाह बहुत पहुंचा। मैंने कहा यार कैसे इंसान भी तेरे पीर को हमने देखा, दौर में नहीं, असर में नहीं, मगरिब में नहीं, ईशा में नहीं, फजर में नहीं, बहुत पहुंचा। अरे मदीने में पढ़ते, मदीने में। मैंने कहा तू सैतनी में रहा है, नमाज भी मदीने में पढ़ता, कहां का फलसफा पढ़ा रहा है भाई, कहां का फलसफा पढ़ा? वो कौन है? वो पीरों का पीर गौसे आलम है। आप गौसे आलम से पूछते हैं, आप बताओ बगदाद का गौसे आलम कहता है तरसुलिन महत्ता सिद्ध खुतबा वो नित्य साथ अमिन मौल मवाली मैं इनमें दिन सीख कर रहा यहाँ तक कि अल्लाह ने मुझे कुतुब बना। कुतुब तो जब बन गए जब किन हासिल कर रहे थे, और जब कर दिया तो पता नहीं क्या क्या बोले। कुतुब तो तब बने जब दिन में दिन हासिल कर रहे। हुजूर होसे पाक रजी अल्लाह तआला, और ऐसे नहीं होते हर घर में, हुजूर होसे पाक नहीं होते हर घर में, नहीं होते। एक नौजवान काई मुल्ला एक साई मुल्ला रात रात रोजे दिनों दिन रोजे रखता, रातों को झाट करने की बात करता, और जब भूख की शिद्दत ज्यादा कर पाती ना, कई कई दिन खाना नसीब नहीं होता। कई आज देखो तो सही, तुम यार अपने नाश्तों को देखो, लंच को देखो, डिनर को देखो, अम्मा में चाय नहीं पीता, मुझे दूध चाहिए, मुझे अंडा चाहिए, मुझे आमलेट चाहिए, मुझे पराठा चाहिए, मुझे फुला चाहिए, मुझे फुला चाहिए, हर चीज़ मिली बने आपके लिए। फिर भी कहते हो यार पता नहीं क्या होगी, पता नहीं क्या होगी, हमें कारोबार क्योंकि लॉस हो रहा है, हमें तो अरे पीछे भी छोड़ रही, पता नहीं क्या होगा, पता नहीं क्या होगा। इन इंसान रब्बी ही लगनो, कुरान कहता है इंसान को देखो तो सही कितना बड़ा नाशुक्र है। अल्लाह एक बुजुर्ग ने तो किया, अल्लाह मुझे पहनने के लिए तकरीबन शेख सादिक रहमतुल्लाह तआला के ताल्लुक से मेरे पैरों में चप्पल आ जाए इतना इंतजाम कर दे, ये अल्लाह मुझे दे दे। थोड़ी दूर आगे चले, देखा कि एक शख्स के पैर ही नहीं। नफ्स पुकारा, आए अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, मेरे पास तो सिर्फ चप्पल नहीं है, इसके पास तो पैर भी नहीं है। ये शख्स सुभान अल्लाह, शुक्र है या नहीं? अल्लाह ने आके दिए शुक्र है या नहीं? अल्लाह ने काम दिए अल्लाह का शुक्र है या नहीं? अल्लाह ने बेहतरीन मुजस्मा बनाया, इंसान बनाया, खूबसूरत, ये अल्लाह का एहसान है या नहीं? सोचो सही, अगर बिनाई चली जाए क्या दुनिया की डॉक्टरी आपको की बिनाई वापस कर देगी? एक एक करोड़ रुपए लगा के भी नाबीना को बिनाई नहीं मिलती है। अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्लाह का एहसान है। हर चीज पे थोड़ी थोड़ी चीज पे ना शुक्री मत किया करो। जवान जवानी दीवानी होती है ना, जवानी में कोई बुरा होना नहीं लगता। जवानी में इंसान अपने आप को सोचता है कि मुझसे अच्छा कौन है, अपने आप को जाने क्या क्या समझता है। अल्लाह जंगल में जाता कि यार कोई गिरी पड़ी चीज मिल जाएगी उसको खाकर अपना गुजारा करता, और उस वक्त एक कहा भी था सैकड़ों सैकड़ों फकीर जंगलों में फूंकते हुए मिला करते थे कि कोई चीज गिरी पड़ी मिल जाएगी उसको खाकर गुजारा करेंगे। और बगदाद के गौसे आजम ने भी पत्ते खा खा कर गुजारा करा है। पढ़ाई के दौर में अपने उस्ताद से इल्म लेते जंगल चले जाते, खाने के लिए कुछ नहीं होता, पत्ते खा खा के गुजारा करते। कौन गौसे पार जिनकी मजलिस में आप बैठे हो, लाखों का चर्चों में लगाते हो, आपको हर चीज में एंजॉय चाहिए, ठिट्टेबाजी हो, मजा आए, मौलवी साहब जब तकरीर करें तो हमारा एंजॉय होना चाहिए, हर चीज में एंजॉय तलाश करते हो, जुलूस से मोहम्मद निकालोगे तो उसमें एंजॉय, डी
नाच करके डांस करोगे हरी पट्टियां अगर माथे पे बांध के सबसे बड़ा अपने आप को अल्लाह और नबी का गुलाम समझता है। मुहर्रम का महीना आएगा, ढोल बजाएगा, ताशनाजी करेगा, तरह तरह की खुराफाते करेगा, नाचेगा और कहेगा कि हुसैन पाक का चाहने वाला, एंजॉय करेगा, एंजॉय इसे एंजॉय चाहिए, हर चीज में एंजॉय तलाश करता है इंसान। ढोल बजाना, डांस करना, वो डीजे लाना और उनका अल्लाह और कबीरा ऐसे ऐसे म्यूजिक चलाना के बीमार इंसानों के अल्लाह और कबीरा हाथ फेर करने मानने के लिए तैयार नहीं। हर चीज में इंसान एंजॉय चाहता है। जिस हो से पाक की महफिल में आओ करा जरा दिल के हाथ रख के सुनो तो सही, उस हो से ने इस इस्लाम को यहां तक पहुंचाया, दीन को सींचा, दीन को जिंदा किया, पत्ते खाए हैं पत्ते। आज के दौर का कितना भी गरीब हो या कोई पत्ते खाकर गुजारा कर रहा है, सोचने वाली बात है। जब आप दल से सजा दो तो यहां से कुछ ना कुछ लेकर जाया करो, यहां से कुछ ना कुछ हासिल करके जाया करो। ये नहीं जो हो गया था हंस लिए कूद लिए और घर को गया, हर दिन नहीं इन जलसों से सबक हासिल करके जाया करो। ये जलसे करते हैं तो क्यों करते हैं, इनका मिशन क्या है, इन जलसों का सबक क्या है, लेसन क्या है। वो नौजवान जिन्हों दिन रोजे रखता, रात को अल्लाह की इबादत करता, एक दिन जब भूख की शिद्दत ज्यादा कर पाया, भूख की शिद्दत हरारत सब ज्यादा जोश मारने लगी, बात में कमी होने लगी, भूख तड़पाने लगी, दरिया के करीब गया, वहां देखा एक शेर बहकर आ रहा था, उठाया खा लिया, कहा बड़ा मीठा है, बड़ा टेस्टी है, बड़ा अच्छा है। लेकिन अल्लाह अल्लाह पीछे से आवाज आई, नौजवान तूने सेब खा लिया क्या, सेब के मालिक से इजाजत ली। पीछे मुड़ के देखा आवाज तो आ रही थी, आवाज देने वाला कोई नहीं था। कच्चा कदम चले, फिर साइड से आवाज आई, नौजवान तूने एप्पल खा लिया क्या, एप्पल के ओनर से इजाजत ली, परमिशन ली, अल्लाह अल्लाह चोरी करके नहीं खाया था, क्या कहती टाल के नहीं खाया था, किसी से छीन के नहीं खाया था, किसी भाई से मार के नहीं खाया था, किसी पे अपनी ताकत का शिकंजा चबा के उससे छीन के नहीं खाया था, दरिया में बहकर आ रहा था, फतवा ये कहता है चाहिए से चोरी नहीं है। लेकिन अल्लाह वाले सिर्फ फतवों पे नहीं वो तकवे पे अमल करते हैं। फतवा ये कहता चाहिए से, तकवा ये कहता है इससे भी बचा जाए, जिसमें शक को शुभात हो उससे भी बचा जाए। अल्लाह अल्लाह खा लिया, दाएं देखा बाएं देखा, आगे देखा पीछे देखा, कोई आवाज देने वाला नजर नहीं आ रहा था। जब किरेवान में नजर डाली, जब दिल में झांका तो पता ये लगा कि दिल से आवाज आ रही थी। बेशक सुभान अल्लाह, बोल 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 बोल, जमीर पुकार रहा था, जमीर चीख चीख के कह रहा था, नौजवान तूने सेब तो खाया है, भूख तो मिटाई है, तूने भूख की शिद्दत को खत्म किया है, अरे कितने दिन इस दुनिया में रहेगा, ये दुनिया फानी है, दुनिया की लज्जत है खत्म होने वाली है, ये दुनिया भी ऐसा इशरत तड़पना होने वाला है, अगर तू कब्र में जाएगा तब तुझे मौत आएगी, अगर अल्लाह ने तुझसे सवाल कर लिया, एक सेब विदाउट परमिशन खाया था, क्या तूने पाक के मालिक से इजाजत ली थी, क्या जवाब देगा, तेरी इबादत बेकार, सजदा बेकार, क़याम बेकार, रुकू बेकार, इबादत बेकार, रोजा बेकार, सजदे बेकार, रियाजत बेकार, हर पैर बेकार हो जाएगा। कहने लगा नौजवान ये दुनिया फानी है, मरना है, मरना है, मरना है। दुआ करो आज लाखों लाखों का माल हड़प ले तो कभी दिल पे एहसास नहीं हो। मैंने मेडों के काटते काटते बिल्कुल रोड खत्म कर दिए, नरगे घंटियां खत्म कर दी, छोटी छोटी नहरें हाल गए, भाइयों की अल्लाह होकर कबीरा मैंने काट काट के कई कई इंच बढ़ा ली। हद तो ये है कि कब्रिस्तान की जगह पर तुमने सब अल्लाह होकर कबीरा मकान बना लिए, बहुत सारी जगह मस्जिदों पर कब्जा कर लिया गया, बहुत सारी जगह मदारिस पर कब्जा कर लिया गया। मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ कब तक रहोगे, जिस जमीन पर तुम रींग रहे हो ये तुम्हारी नहीं है, जिन इमारतों में तुम रह रहे हो वो तुम्हारा नहीं है, जिन कागजात पर रजिस्ट्री के नाम पे तुम्हारा नाम दर्ज है वो तुम्हारी नहीं है, तुमसे पहले किसी की थी, तुम मर जाओगे फिर किसी और के हिस्से में आएगी। जिस जमीन पर तुम रींग रहे हो वो तुम्हारी नहीं है, जिन मकानों में तुम रह रहे हो वो तुम्हारा नहीं है, जिन एयर कंडीशन गाड़ियों में तुम घूम रहे हो तुम्हारी नहीं है, वो आ गई, ये प्रॉपर्टी नकल होती हुई किसी और की तरफ आएगी। जिस औलाद के लिए आज तुम करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी छीन के जा रहे हो, ना इंसान सूद देख रहा है, ना छूट देख रहा है, ना तलाली
देख रहा है, ना रिश्वत देख रहा है, करप्शन पे करप्शन है, पूरे पूरे गांव के गरीबों के गले हड़प लिए हैं, पांच पांच जगह पूरे पूरे गांव की कॉलोनियां खाते हुए नजर आ रहे हैं, रोड डलवा रहे तो उसमें करप्शन अलग है, नालियां बना रहे तो उसमें करप्शन अलग है, गरीबों का हम समेट रहे, यतीमों का हम खा रहे, बेवाओं का हम खा रहे, मैं कहूंगा कब तक कब तक कब तक खाओगे अल्लाह अल्लाह। एक सेब चोरी करके नहीं खाया था, पकड़ के पाल के नहीं खाया था, सिर्फ उठा के खाया था, जमीर जाग गया था, इंसानियत जाग गई थी, दिल कहकर पुकार उठा था, नौजवान मरना है मरना है मरना है, किसी का माल मारने से पहले, किसी का माल छीनने से पहले, किसी गरीब पर जुल्म करने से पहले सोच लेना, हमेशा हमेशा नहीं रहना है, इस दुनिया को छोड़ना है, इस दुनिया को अलविदा कहना है, अल्लाह से दुआ करो ए अल्लाह काश हमें भी वो समीर नसीब हो जाए, अगर हम कोई गुनाह करें तो हमारा समीर एकदम पुकार कर उठे, इंसान हमेशा हमें जिंदा नहीं रहना, तुझे पढ़ना भी है, कब्र में भी जाना है, रसूलुल्लाह को वो भी दिखाना है और हश्र रब के सामने चमड़ी होना है। कितने दिन तक दुनिया में रहोगे, बड़े बड़े माल वाले वैसे भी आए जिन्होंने दुनिया में जन्नत बनाई है, आए नहीं आए, ऐसे भी आए जिनकी मूछों पे चराग जल देते हैं, जिन्हें अपनी सत्ता पे बड़ा नाज था, जिन्हें अपनी कुर्सियों पे बड़ा नाज था, तुमने देखा नहीं उनकी कुर्सियां खत्म हो गई, उनकी सत्ता खत्म हो गई, उनके महलात खंडरात में तब्दील हो गए, उनके खजानों को रेतों में मिला दिया गया जी। खजाने की हैसियत क्या है, इमारत प्रॉपर्टी की हैसियत क्या है, बस ये गड्डी आ जा, कैसे वो गड्डी आ जा, गड्डी से फिक्र है, अगर बच्चा है तो उसे रातों दिन ताने ही दे, खुला को देख कितने पैसे कमा रहा, तू ही निकम्मा है, रातों दिन उसका जीना है, खुला को देख खुला को देख, घर से निकल चाहे छीन के ला, चोरी करके ला, डकैती डाल के ला, करप्शन कर, रिश्वत दे, कुछ भी दे, गड्डी से मोहब्बत है, गड्डी चाहिए गड्डी, अगर 10,000 की तनख्वाह है, बच्चा 20,000 दे रहा है, तो बाप के मुंह में सवाल नहीं कि अपने बच्चे से पूछ ले तेरी तनख्वाह 10,000 है तो ये 20,000 कहां से लाया है, ये पड़ोसी कहां से है, बच्चे मुसलमान कैसे मुसलमान मुझे बताइए, रिश्वत करप्शन दलाली हर चीज पे दलाली, और फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु व अमीरुल मोमिनीन जिन्होंने आधी से ज्यादा दुनिया पर हुकूमत की है, उनके बारे में आता उनका बेटा कहीं कोई मुलाजिम था तो तनख्वाह से ज्यादा पैसे दिए, उमर फारूक आजम ने पूछा बेटा ये बताओ ये ज्यादा पैसे कहाँ से आए, बच्चों से पूछ लिया करो, तरबियत पे ध्यान दिया करो, गड्डी से फिर मोहम्मद मत करो, यही बच्चे जब तुम्हारा मरने का नंबर आता है ना, बाप के अम्मा का जनाजा पड़ो हो ना, यही तुम्हारा लाल, यही तुम्हारा जिगरा, यही तुम्हारा नूरे नजर, यही तुम्हारी आंखों का चैन, दिल की राहत, दिल का सुकून, जिसके लिए करोड़ों की प्रॉपर्टी छोड़ के गए, जिसके लिए 100 बीघा जमीन छोड़ के गए, जिसके लिए सूद लिया, जिसके लिए जमीनें मारी, जिसके लिए गरीबों का खाया, जिसके लिए यतीमों का लपेटा, जब मरने का नंबर आया ना तो अल्लाह अल्लाह, जब नमाज जनाजा का नंबर आता ना तो एक तरफ हाथ बांधे वो खड़ा होता कि भाई तुम्हारे अब्बा का जनाजा है नमाज पढ़ लो, हजरत याद नहीं है यार, ये है पोजिशन औलाद की, पोजिशन ये है औलाद की, अल्लाह नमाज जनाजा पढ़ाना बहुत दूर की बात, पढ़ने की पोजिशन कैसा मुसलमान है जो इंसान अपने बाप की नमाज जनाजा ना पढ़ा सके, इमाम ना होना तो जुमेरात में फादर ही नहीं होगी, अगर सच है तो बता, इमाम साहब नहीं हो जुमेरात में फादर तक नहीं होगी, कुंडों में शबे बरात में इमाम साहब की भीड़ है, एक उधर को खींच दिया दूसरा उधर को खींच दिया, और अगर धोखे से किसी अमीर के यहाँ चलेगा फिर देखो बाप ने, तो अमीर साहब उनकी नहीं जाते, उनकी जाते हमारे घर कैसे आ जाएगा, गरीब ने हम तो ये यही सारे काम करते हैं। एक इंसान मुसलमान होकर फाता नहीं पढ़ सकता, अपने बाप की नमाज जनाजा नहीं पढ़ सकता, एक बाप अपनी बेटी का निकाह नहीं पढ़ा सकता, और वो हिम करता है इमामों की, बताता है अपने आप को बहुत बड़ा करो फरमाना, कैसे मुसलमान है, तुम मरने को जगह नहीं है, सोचो तो सही हमारी हालत क्या, हमारी हैसियत क्या है, निकाह कहा जाओ ना निकाह पे, अब तो ये कल में आदमी है भोतुज बाबू साहब है प्रॉपर्टी डीलर है, ये है वो है 36 का डीलर, ये है वो है, तो कल में पढ़ाओ ना यू जी पढ़ा रहे तो कह रहे हुई हुई
हुई गलत नहीं हो रहा है, हुई हुई कह रहा है, हुई हुई ऐसे ऐसे व्यक्ति का बहुत बड़ा तो बड़ा बड़ा खतरनाक मिलता है। एक तो कह रहा था हजरत आगे बढ़ाओ डबल ले लियो मगर रुस्वा मत करो। मैं कह रहा था बेवकूफ तुझे दुनिया की रुस्वाई की फिक्र हो रही है, कब्र और हश्र की रुस्वाई की फिक्र नहीं हो रही है। और तो जरा सुबह नौजवानों इधर आकर चौराहों पे खड़े
उनको फॉलो करना कमजोर करना। एक शर्त यह है कि इतने दिनों तक हमारे बगीचे की कीमत करोगे। कमजोर पहली शर्त इतनी बड़ी है, उसके बाद में दूसरी भी ठोकी जाएगी कि हाँ ठोकनी तो है, अगर सेव बसवाने आए हो, जब आ ही गए हो तो फिर दूसरी को भी फॉलो करना पड़ेगा। सोचने लगे यार एक सेव थोड़ी बहुत सजा दे देते, और कह रहे हैं कि साहब इतने दिनों तक बागीचे की खिदमत करनी है, मेरी बारगाह में रहना है, बागीचे को सींचना है, यार ये तो बहुत बड़ा मामला है। लेकिन समीर पुकारा, नफ्स पुकारा नौजवान, मरना है मरना है मरना है, बोलो अल्लाह को मुंह दिखाना है, रसूल अल्लाह को मुंह दिखाना है, अल्लाह अल्लाह। नौजवान ने कहा हुजूर मुझे मंजूर है। अल्लाह अल्लाह बुजुर्ग ने फरमाया कि सोचा नहीं समझा नहीं। नौजवान ने कहा हुजूर मुझे दुनिया की परवाह नहीं, मुझे तो कब्र की परवाह है, मुझे तो हश्र की परवाह। अल्लाह अल्लाह बुजुर्ग ने फरमाया ठीक, अब उसी टाइम से बागीचे की खिदमत में लग गए। दिनों दिन बागीचे की खिदमत करते, सिंचाई करते, हर तरह का ख्याल रखते, जब रात होती है सोते नहीं है, थकने के बाद भी चैन की नींद नहीं सोते हैं, रातों को जागकर सजदे करते हैं, जाग जाग के अपने रब को राजी करते हैं, अल्लाह को मनाते हैं, अल्लाह अल्लाह ये होते हैं अल्लाह वाले। जब टाइम कंप्लीट हो गया तो जवान बुजुर्ग की दागर ले गया, कहने लगा हुजूर आपकी कंडीशन के मुताबिक मैंने वक्त को कंप्लीट कर दिया, टाइम आउट हो गया, हुजूर जल्दी से दूसरी शर्त बता दीजिए, दूसरी कंडीशन बता दीजिए, उसको कंप्लीट करूंगा, अपने घर चला जाऊंगा। अल्लाह अल्लाह बुजुर्ग ने देखा ये नौजवान खुश इसलिए था, अल्लाह अल्लाह मैंने एक शर्त को एक शर्त को पूरा कर दिया है। बुजुर्ग ने देखा चेहरे पे पसीना है और उसके साथ साथ जिससे थकावट महसूस हो रही है, लेकिन उसके साथ साथ पेशानी पे नूर भी नजर आ रहा है, जिससे मालूम हो रहा है यह नौजवान सिर्फ इसने बागीचे की खिदमत नहीं की है, बल्कि रातों को जाग कर अपने रब को भी मनाया है, पेशानी में नूर चमक रहा है। अल्लाह अल्लाह बुजुर्ग ने फरमाया है ठीक है, तुमने शर्त के मुताबिक पहली शर्त पहली कंडीशन को तो मुकम्मल कर दिया, कंप्लीट कर दिया, अब जरा हमारी दूसरी शर्त सुनो। कहा हुजूर बताइए दूसरी शर्त क्या है। नौजवान सोचने लगा छोटी सी शर्त होगी। उस बुजुर्ग ने कहा था आई हैव वन डॉटर, मेरे पास एक बेटी है, यू मस्ट मैरी हर, तुम्हें उससे निकाह करना पड़ेगा। अल्लाह अल्लाह जब नौजवान ने इतना सुना सकते में पड़ गए। कुछ देर बाद में कहने लगे बुजुर्ग आपने मेरा नाम पूछा, आपने मेरा बैकग्राउंड पूछा, आपने मेरा खानदान पूछा, आप मेरे बाप को नहीं जानते, आप मेरे दादा को नहीं जानते, आप ये नहीं जानते मुझ पर कितनी जमीन है, आप मेरे मुल्क को नहीं जानते, आप मेरी बस्ती को नहीं जानते। हुजूर बेटी से निकाह करना ये तो बहुत बड़ी बात है, आपने कुछ जाना नहीं पहचाना नहीं, आप मुझे निकाह की दावत दे रहे हैं। हुजूर ने फरमाया इससे पहले ये भी तो सुन ले, जिस बेटी का निकाह करना चाहते हो उसकी कुछ कंडीशन भी तो सुन ले, उसकी कुछ सिफात भी तो सुन ले, उसकी कुछ क्वालिटी भी तो सुन ले। अल्लाह अल्लाह नौजवान ने कहा हुजूर बताइए क्या कंडीशन है, हुजूर बताइए क्या सिफात है। बुजुर्ग ने फरमाया पहली बात तो ये है, जिस बेटी से तुझे निकाह करना है वो आंखों से देख नहीं सकती है, ना बीना है, वो कानों से सुन नहीं सकती, जबान से बोल नहीं सकती, हाथ पैरों से अपाहिज है। आज के दौर में जब तुम रिश्ता देखने के लिए अपनी माँ बहनों को भेजते हो ना, उनको समझा के भेजते हो, माँ कोई सीधी मत ले आना, कोई दिखातन मत ले आना, कोई सुंदर मत ले आना, मॉडल होनी चाहिए मॉडल। अच्छा माँ बहने देखना चाहती है, उसके नाखून भी देखती है, चला के भी देखती है, खिला के भी देखती है, उसके हाथों का खाना खिला के और खा के भी देखती है, हर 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 तरजे से देखती है, हर नजरिए से देखती है। अल्लाह अल्लाह नौजवान ने सोचा यार पूरी जिंदगी का मामला कहाँ उठाऊंगा, कहाँ बिठाऊंगा, कैसे खिलाऊंगा, ये नौजवान ये पूरी जिंदगी का मैटर है, पूरी जिंदगी का मैटर है, पूरी जिंदगी का मैटर है। अल्लाह अल्लाह अब मुझे बताओ जिसका एक काम नहीं हो वो भी ऐसी लड़की से शादी नहीं कर सकता, जो ना भी ना हो वो भी ऐसी लड़की से शादी नहीं कर सकता, लेकिन ये नौजवान जो अल्लाह से इतना डरता है, जो हुस्न जमाल का पैकर है, जिसका चेहरा देख के खुदा याद आ जाता है, उसके सामने कैसी शर्त रखी गई है। अल्लाह अल्लाह नौजवान सोचने लगा यार पूरी
जिसको कहां बिठाऊंगा, कैसे खिलाऊंगा, कैसे उठाऊंगा, लेकिन जमीर जाग गया। जमीर बोला इंसान हमेशा हमें दुनिया में नहीं रहना है, मरना है, मरना है, मरना है। अगर अल्लाह को मुर्दे खाना है, रसूलुल्लाह की बारगाह में जाना है, फिर बुजुर्ग की शर्त को मानना होगा। अगर तुम्हारे जिस्मों में कोस का लोखड़ा है, पत्थर का टुकड़ा नहीं है, तो जरूर समीर में इंकलाब पैदा होना चाहिए। अल्लाह अल्लाह कहने लगे, हुजूर मुझे मंजूर है, मैं निकाह करूंगा। क्या बेटा कुछ सोचा नहीं, कुछ समझा नहीं? क्या हुजूर समझ लिया, मुझे दुनिया से मोहब्बत नहीं, मुझे तो आखिरत से मोहब्बत है, मुझे तो रसूलुल्लाह से मोहब्बत है, मुझे तो अल्लाह से मोहब्बत है। अल्लाह अल्लाह, हुजूर ने पूरी तैयारी की, आन बान में एकदम तैयारियां मुकम्मल की गई। अब नौजवान खुश है, नौजवान मायूस नहीं है कि मेरे साथ एक ऐसी लड़की बनने वाली है। नौजवान परेशान नहीं है, नौजवान खुश है, उसके माथे पे खुशियों की लहरें दौड़ रही है। नौजवान इसलिए खुश है, आज मैंने अपने सेब को माफ करवा लिया है। और बुजुर्ग इसलिए खुश है, मैंने अपनी बेटी का हाथ किसी ऐरा गैरा के हाथ में नहीं दिया है, मैंने अल्लाह वाले के हाथ में दिया है। बुजुर्ग भी खुश नजर आ रहा है, अल्लाह अल्लाह नौजवान भी खुश नजर आ रहा है। निकाह पढ़ा दिया गया, जब ये अपनी बीवी से मुलाकात करने के लिए गए, कमरे में देखा लाइट नहीं है, बल्ब नहीं है, डेकोरेशन नहीं है, बगैर लाइट के बगैर बल्ब के पूरे कमरे में रोशनी फैल रही है, नूर ही नूर नजर आ रहा है। और ऐसा लग रहा है कि जन्नत से मलका उतर आई हो, जन्नत से हूर उतर आई हो, हुस्न जमाल की मलका बैठी हो। एकदम वापस आ गए, कहने लगे, हुजूर आपने जो कंडीशन बताई थी वो लड़की तो है नहीं, अपोजिट है। हुजूर हो सकता है घर में खवातीन से गलती हो गई हो सकता है दुल्हन बना के किसी और बेटी को भेज दिया हो, हुजूर वो लड़की नहीं है। अल्लाह अल्लाह, बुजुर्ग मुस्कुराते हैं और इरशाद फरमाया, सुनो सुनो, वही तुम्हारी दुल्हन है, वही तुम्हारी शरीक हयात है, वही तुम्हारी पार्टनर है। कहने लगे, हुजूर फिर ये बताइए ये मामला कैसे चेंज हो गया? बुजुर्ग ने इरशाद फरमाया, जो अल्लाह के रजा पे राजी होता है अल्लाह उन्हें ऐसे ही नमाज अदा करता है, अल्लाह उन्हें ऐसे ही फल दिया करता है। कहा, हुजूर फिर ये बताओ आपने झूठ क्यों बोला? कहा, मैंने झूठ नहीं बोला, मैंने मजाजी मानो मुराद लिया था, हकीकी मानो मुराद नहीं लिया था। मेरी बेटी अंधी है, हाँ इसलिए अंधी है, मेरी बेटी ने आज तक किसी गैर महरम को नहीं देखा है, हाँ मेरी बेटी बहरी है, इसलिए मेरी बेटी ने आज तक इन कानों से किसी गैर महरम की आवाज नहीं सुनी है, हाँ मेरी बेटी गूंगी है, इसलिए मेरी बेटी जब बोलती है इंसान से अल्लाह का जिक्र करती है, रसूलुल्लाह का जिक्र करती है, हाँ मेरी बेटी हाथ दरों से अपाहिज है, अपाहिज इसलिए है कि मेरी बेटी ने आज तक किसी नजायज काम की तरफ अपने हाथ पैरों को नहीं उठाया है। अब मैं तुम्हें चुमला दे रहा हूँ, लौट करना, जब बाप इतना पाकीज़ा हो और माँ इतनी पाकीज़ा हो, जब दो पाक तनों का मिलन होता है, तब बगदाद में होशे आदम का जन्म होता है। कभी अपनी माजी और अपने पास अपनी जिंदगी पे भी नजर डाल के देख ले, तूने कैसे दूर कैसे कैसे दूर खिलाए, कितना मारा, कितना लपेटा। घर में गोश्त की हानि बन रही है तो बगल धनिया खेतों से बोलता, परेशान मत हो, बस अभी गए अभी आ रहे, देखा किसी का हरा भरा लहराता हुआ धनिया खसोटा ले आया, गोश्त की हानि में डाल दिया, 2 रुपए के धनिये की वजह से पूरी हानि को हराम कर। सोचने वाली बात, इंसान की नियत देखी, अल्लाह ऐसे नहीं होती ना, रिश्तों का इंतखाब अच्छा करें। जब रिश्तों का इंतखाब अच्छा होगा, जब भैया बेहया घर में लेके आओगे, ऐसी ऐसी लेके आओगे जो पूरी पूरी रात पाकिस्तानी सीरियल देखे, रात को जब सोए थे एक स्टेटस लगा के, जब सुबह उठे तो फिर दूसरा उठ हो गए उठते, जब ऐसी लेके आओगे उनके शिकाओं से जो बच्चे पैदा होंगे अल्लाह वाले नहीं, वो मोटू पतलू पबजी ही पैदा होंगे। 2 साल के बच्चे ने मोटू पतलू मारा, मोटू पतलू को शुक्रिया उससे, मोटू पतलू उसे मोटू पतलू पसंद, पता नहीं तरह तरह के गए कार्टून देख रहा है, कार्टून 2 साल के बच्चे अल्लाह
शहरों में बाल का जगह पैसा, दो दो साल के बच्चों के अलग अलग खून है उनके, अलग अलग टैम है उनके, हैं? माए मोबाइल बन गए, मोबाइल माँ बन गए, पूरा सिस्टम ही चेंज हो गया। उम्मीद ऐसी करते हो तो रिश्ते में यह मत देखो इसका तय कि नाम कैसा है, रिश्ते में यह मत देखो कि इसके बाप में जमीन कितनी है, रिश्ते में यह मत देखो कि मंडी में बुलेट देगा, ये शादी में मत देखो कि बलोबो देगा, डस्टर देगा, हाजिर नहीं। अम्मा और बहनों को रिश्ता देखने के लिए भेजो तो ये मत कहो मॉडल हो, ये कहो अम्मा जाके जमीन नहीं देखनी है, बाप की अमीरी को नहीं नापना है, बेटा फिर क्या देखना है, माँ देखना ये है कि बाल दुपट्टे में ढके थे या नहीं। बोल दो यार, बोल दो अगर अच्छा लग रहा है, बोलिए जरा करूंगा ठीक बात। माँ बैकग्राउंड नहीं देखना है, बस ये देखना है कि सच्ची पक्की कलीजे फातिमा है या नहीं है, इसलिए मुझे अपना घर मोटू पतलू या पबजी पैदा नहीं करने हैं, मुझे घर अपने अल्लाह वाले पैदा, मुझे अपने घर को लड़ाई फसाद का कनई बनाना है, जन्नत का गहवारा बनाना है। रिश्तों का इंतजाम अच्छा करो, नमाज पढ़ो तो बड़ा मुश्किल है, चेहरे पर दाढ़ी रखो हजरत बड़ा मुश्किल है, गैरों के साथ कारोबार करते हैं, बात मैंने खत्म कर दी, बहुत जल्दी खत्म कर, इतना मुश्किल है, इतना मुश्किल है, इतना मुश्किल, बहुत मुश्किल बता दी, हर चीज में मुश्किल बता रहा हूँ, मैं सच्चे पक्के मुसलमान, बात खत्म करने का, जब दुनिया में सिर्फ 38 मुसलमान थे, कितने हालात का बता रहा, कितने, और जिस गौसे पाक की महफिल में तुम बैठे हो ना, ऐसे नहीं है गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला की जिंदगी देखो ना, पत्ते खा खा के आपने बता रहा, पत्ते खा खा के कोई पहचान तो नहीं था कि अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक है, ये पोजीशन गौसे पाक की रही है, अल्लाह रब्बुल इज्जत, लेकिन हमेशा अल्लाह उसके रसूल की रज़ा है, बेशक सुभान अल्लाह। और गौसे पाक का नाम की बरकत एक बताऊं, एक हुजूर हुजूर गौसे पाक के बारे में आए, कहने लगे हुजूर मेरे बच्चे को बहुत दिनों से बुखार आ रहा है, बुखार नहीं उतर रहा, जरा तवज्जो से सुनो, मेरा ईमान है, मेरा पिता भी है, हुजूर मेरे बच्चे का बुखार नहीं उतर रहा, बहुत दिनों से हर तरह की मेडिसिन खिला दी, दवाई खिला दी, लेकिन बुखार उतरने का नहीं आ रहा है। हुजूर गौसे पाक ने इरशाद फरमाया, उसके कान में जाकर कहो बुखार अब्दुल कादिर जिलानी ने हुक्म दिया है, इसके ऊपर से उतर कर फुला महल्ले में चला जा, बेशक सुभान अल्लाह। जानवर कह रहा है कुछ देते नहीं, कुछ देते नहीं, कुछ देते नहीं, है जानवर को हमेशा अल्लाह वालों में नफ्स और कमी निकालने के रहते, नदी की शान को तोहीन करते, ये नदी का बेटा है अब्दुल कादिर जिलानी बगदाद का वो सिरान, बेशक सुभान अल्लाह। बुजुर्ग कहते हैं कसम खुदा की जैसे घर आया मेरा बेटा भाग तड़प रहा था, सारे डॉक्टर सारे अतिहा सारे हकीम फेल हो गए, मैंने अपने बेटे के कान में आकर कहा बुखार गौर से सुन, अभी तक तुझे डॉक्टर हकीमों और अतिबा की डोज लगी है, अब जो तुझे डोज लगने वाली है ना पिराने पीर की लगने वाली है, आपको जो जिलानी ने हुक्म दिया है मेरे बेटे से बुखार उतर कर फुला महल्ले में चला जा, कहा इतना कहना था मेरे बेटे से बुखार उतर गया, मेरा बेटा बिल्कुल ठीक हो गया। आज भी अगर कोई मेरा इलाज बीमारी लग जाए, मेरा ईमान कहता दीदा कहता बोल दीजिए सुभान अल्लाह, कोई चपड़िया का डॉक्टर काम नहीं कर रहा हो, कोई दवाई काम नहीं कर रही हो, पिराने पीर का नाम पढ़ पढ़ के बेटे पे दम कर दो, मरीज पे दम कर दो, अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक के नाम की बरकत से बीमारी दूर होती हुई नजर आई। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जिन लोगों की महफिल में आप बैठे हो ये गौसे पाक की शान है, जब दुनिया में सिर्फ 38 मुसलमान थे, बात खत्म कर ली मैंने, परेशान तो नहीं हुए हो? नहीं नहीं, काम बहुत रहते, ज्यादा आगे बढ़ेंगे नहीं, बस बात हमने खत्म करनी है जल्दी और कर ही लिए,
लास्ट बात बता रहा हूँ सर, दुनिया में कितने 38 सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह के रसूल की बारगाह में अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब दीन की तबलीग खुल कर की जाए, अब डरा नहीं जाएगा किसी से। अल्लाह के बेटा जरा सुनाई बात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद फरमाया है अभी हम कमजोर हैं, थोड़े दिन इंतजार करो, उसके बाद हम खुल कर तबलीग की जाए। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसरार कर लिया कि नहीं या रसूल अल्लाह अब खुल कर तबलीग की जाएगी, ईमान हो तो ईमान है रमजान में तो इमाम साहब को खाली अकेला इमाम साहब जुम्मे में जबरदस्ती घुसे और आ गई पुलिस, इधर से उधर आ गए, इधर से बोले इमाम साहब तुम समझो तुम जानो तुम्हारी मर्जी जानो, मैंने कितना कितने इमामों का हिसाब कर दिया इसी चक्कर में कि फुला जुम्मे में फुला साहब को लिया था, इस बार मेरा नंबर है समझ गए इमाम साहब, और अगर नहीं तुमने दाखिल किया मंदिर में फिर समझना क्या होगा, कितने मस्जिदों के इमाम बना दिए इसी चक्कर में, और लॉकडाउन में ऐसे ऐसे नमाजी नजर आ गया जिसने कभी मस्जिद का दरवाजा तक नहीं देखा, सफे अब्बल में बैठता था सफे अब्बल में, बात आप सुनने में आया कि मुसल्लों पर जाके बैठे, उन्हें क्या पता था कि मुसल्ले पे इमाम बैठे हैं, कोई नमाज पढ़ी थोड़ी थी कभी, ईद की नमाज तक पढ़ने जाते एक रकात निकल जा, बात बात कहते हैं तो अरे इतनी जल्दी पढ़ा दी इमाम साहब ने, बवाल उठने कहने वाला देखो 8 बजे का टाइम दिया था, 8 बजे के 10 मिनट बता नहीं कर दिए, नहीं कर दिए झूठ बोलते हैं झूठ, बात किस सोच के होते हैं, और बात ये कि घर कितनी जल्दी पढ़ाते हैं, अल्लाह के बंदे अगर 2 बजे की पढ़ाते तो हड़ती तुझे तब भी नहीं मिलती, तुझे तो आना ही नहीं उसी टाइम का, तो ये ऐसी सोच के भी लोग होते हैं, जब दुनिया में सिर्फ 38 मुसलमान, हजरत अबू बकर ने अर्ज किया रसूल खुलकर तब्दील किया, अल्लाह के रसूल ने शायद फरमाया ठीक है चाहिए, अपने अपने कबीले में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला मस्जिद से बाहर निकले, सहन में आ गए और खड़े होकर कहा लोगों सुनो अल्लाह एक है, मोहम्मद उसके रसूल है, दुनिया का सबसे पहला हबीब, दुनिया का सबसे पहला लेक्चरर स्पीकर मुकर्रर जिसका नाम सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला कहा था एक मोहम्मद उसके रसूल, अबू जहल भी था कुफार भी थे, अबू जहल ने देखा हजरत अबू बकर की तरह कुफार देखने लगे, इतनी हिम्मत मुसलमानों में इतनी हिम्मत आ गई कि खुलकर तबलीग की जाएगी, सारे आ गए हजरत अबू बकर पर हमला कर दिया, किसी ने हाथ पर खींचा, किसी ने पैर पर खींचा, किसी ने पालों पर लूचा, किसी ने कपड़ों को खींचा, ये बताइए क्या चुरम था हजरत अबू बकर सिद्दीक, क्या किसी को गाली दी, क्या किसी का माल मारा, सिर्फ ये कहा था अल्लाह के मोहम्मद उसके रसूल है, सारे छपट पड़े, फिर ये हजरत अबू बकर पर छपट पड़े, खलीफा अव्वल एक काली बदबخت आया जिसका नाम उबै इब्न रबिया था, उसने हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक को धक्का दिया, धक्का देने के बाद नीचे गिरा दिया, हजरत अबू बकर नीचे गिर गए, ये ताईवी बदबخت उबै इब्न रबिया हजरत अबू बकर के सीने पे सवार हो गया, इस नहंजार ने ताईवी जहन्नमी कुत्ते ने अपने पैर से चप्पल निकाला और निकालने के बाद हजरत अबू बकर के चेहरे पर मारना शुरू कर दिया, खलीफा अव्वल मुस्तफा के चहीते सहाबी सैयदना सिद्दीक अकबर के चेहरे पर यह जालिम चप्पल मारता, इस कदर चप्पलें मारी, इस कदर चप्पलें मारी, हजरत अबू बकर बेहोश हो गए, आपके चेहरे पर इतना वर्म आ गया कि आंखें दिखना बंद हो गई, आंखों से दिखना बंद हो गया, अल्लाह अल्लाह कोई जालिम आपके हाथ को खींचता, कोई पैर को खींचता, कोई कपड़ों को खींचता, कोई बालों को नोचता, क्या खता थी, क्या जुर्म किया था हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने सिर्फ ये कहा था अल्लाह एक है, मोहम्मद उसके रसूल है, इन जालिमों ने इतना मारा इतना मारा इतना मारा, हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला के चेहरे पर इस कदर सूजन बरम के आपकी आंखें दिखना बंद हो गई, आप बेहोश, लोगों ने समझा कि हजरत अबू बकर का दम निकल गए, आप इंतकाल कर गए, आपके खानदानी आए, खानदानी आगे बढ़ते हैं, बढ़ने के बाद में देखा हजरत अबू बकर की हालत खराब है, जालिमों से छुटाया, उतबा इब्न रबिया को एक तरफ किया, हजरत अबू बकर को उठाया, घर पे ले गए, मां कह रही है अबू बकर अपनी आंखों को खोल,
अपने लबों को हिला, भाग के राम बकर अपने लबों को खोल, अपनी अपने लबों को हिला, अपनी आंखों को खोल, उसको बोल खानदानी कह रहे हैं बकर हम तुम्हारे साथ है। खानदानियों ने सोचा कि ये दिन आखिरी दिन है, हजरत बकर इस दुनिया को अलवा कह गए, आगे मुबारक दे गए। बाहर आए खानदानियों ने कहा अगर अबू बकर को कुछ हो गया ना, उत्पा इतने रबिया की ईंट से ईंट बचा दी जाएगी, उसको छोड़ना नहीं जाएगा, उससे किसास लिया जाएगा, उससे पत्ता लिया जाएगा। पूरा दिन हो गया, माँ की ममता तड़प रही है, माँ का कलेजा फट रहा है, बाप की संतति आज जोश मार रही है, मेरे बेटे कुछ तो बोल। माँ खड़ी है, माँ कह रही है बेटा मेरा दम निकल रहा है, मेरी सांस रुक रही है, मेरा कलेजा तड़प रहा है, मेरा दिल बार बार आ बेटा मेरी रूह तड़प रही है, कुछ तो बोल, मुझसे तेरी परेशानी नहीं देखी जाती है। हजरत अबू बकर की आंखें पड़े, आपके लब खामोश है, आप बेहोश है, अल्लाह अल्लाह पूरा दिन हो गया। हजरत अबू बकर बोले नहीं, जब पूरा दिन हो गया अचानक हजरत अबू बकर की आंखें खुलती हैं, लबों पे चुप्पी छाती है, माँ सोच रही थी मेरा बेटा सबसे पहले आंखें खोलेगा तो मुझे देखेगा, माँ सोच रही थी मेरा बेटा जब सबसे पहले अपने लबों को चलाएगा तो मुझे याद करेगा, बाप सोच रहा था मेरा बेटा अपनी आंखें खोलेगा तो सबसे पहले मुझे देखेगा। मैंने अपने बेटे की परवरिश में बड़ी मेहनत और मशक्कत की है, मजदूरी कर करके बेटे को खाना खिलाया है, बाप सोच रहा था मेरा बेटा अगर अपने लबों को हिलाएगा तो सबसे पहले मुझे याद करेगा। खानदानी सोच रहे थे अगर हमारा अबू बकर जब अपने लबों को हिलाएगा तो सबसे पहले हमें याद करेगा, लेकिन कुर्बान कहो हजरत अबू बकर के उन चुगले पर मेरी पूरी जिंदगी कुर्बान, अबू बकर के उन चुगलों पे लाखों सलाम, उन चुगलों को लाखों सलाम। हजरत अबू बकर ने आंखों को खोला, अपने लबों को चुंबिश दी, चुंबिश देने के बाद ने जब अपने लबों को चलाया, माँ को याद नहीं किया, बाप को याद नहीं किया, खानदानियों को याद नहीं किया, हजरत अबू बकर के लबों पे जो सबसे पहला चुगला था वो चुगला ये था, मा फाला बे रसूलल्लाह, ए मेरी माँ मुझे तेरी परवाह नहीं, ए मेरे बाप मुझे तेरी परवाह नहीं, मेरे खानदानियों मुझे तुम्हारी परवाह नहीं। माँ बोली बेटा मैं तेरी माँ हूँ, बाप बोला बेटा मैं तेरा बाप हूँ, खानदानी वाली बोले ए अबू बकर हम तुम्हारे खानदानी है, उसमें खाना मांगेगा पीना मांगेगा, लेकिन हजरत अबू बकर ने जब लबों को खोला, ज़बान को हिलाया, अपनी ज़बान से कहते मा फ़अला बे रसूलल्लाह, ये बताओ मेरे मुस्तफा कहाँ है, ये बताओ मेरे आका कहाँ है, ये बताओ मेरी जान कहाँ है, ये बताओ मेरी राहत कहाँ है, ये बताओ मेरा सुकून कहाँ है। मां तड़प गई, कहने लगी बेटा मैं तेरी माँ हूँ, बेटा देख तो सही मैं तेरी ममता हूँ, बेटा देख तो सही मेरा कलेजा तड़प रहा है, मेरा दिल बाहर को आने वाला है, मेरी सांसें थम रही है, बेटा देख तो सही मैं तेरी माँ हूँ। बाप कहने लगा बेटा मैंने तेरे लिए बड़ी मेहनत की है, मशक्कत की है। खानदान वाले कहने लगे अबू बकर तुझे घबराने की जरूरत नहीं है, हम तेरा बैकग्राउंड है, हम तेरे हाथ है, हम तेरे साथ खड़े हैं, खानदान वाले बोले अबू बकर अभी भी मोहम्मद को याद करता है तेरी वजह से, ये उनकी वजह से तेरी ये हालत हुई है। अबू बकर कहते हैं मा फ़अला बे रसूलल्लाह, मा फ़अला बे रसूलल्लाह, मुझे कुछ मत बताओ, मुझे ये बताओ मदीने वाले मुस्तफा कहाँ है, मुझे ये बताओ आमिना का नाम कहाँ है। मां कहने लगी बेटा तुझे दवाई की जरूरत है, तुझे मेडिसिन की जरूरत है, तुझे मरहम की जरूरत है, तेरी आंखें अल्लाह अल्लाह तेरे चेहरे पे इस कदर पर हमें तेरी आंखें नहीं दिख रही, तुझे आंखों से नहीं दिख रहा है, बेटा तुझसे बोला नहीं जा रहा है, तुझे दवाई की जरूरत, तुझे मरहम की जरूरत। हजरत अबू बकर ने पुकारा मेरी माँ मुझे दवाई नहीं, मुझे तो मदीने वाले मुस्तफा चाहिए, मुझे तो आमिना का लाल चाहिए। जब माँ ने देखा माँ का कलेजा फटने लगा, माँ का दिल फटने लगा, माँ तोड़ती तोड़ती उम्मे जमील इब्ने खत्ताब के पास गई, उम्मे जमील से माँ कहने लगी ये तो बता मोहम्मद कहाँ है, ये तो बता मोहम्मद कहाँ है। अल्लाह अल्लाह उम्मे जमील डर रही थी, हो सकता है ये मुखबरी के तौर पर आई हो, उम्मे
जमीन ने कहा मैं मोहम्मद के बारे में नहीं जानती, मैं तेरे बेटे अबू बकर के बारे में नहीं जानती। हजरत अबू बकर की माँ हाथ जोड़ के खड़ी हो गई, कहने लगी उम्मे जमीन मेरे बेटे की जिंदगी का सवाल है, मेरे बेटे को न दवाई चाहिए न मरहम चाहिए। वो तो यही कह रहा है ये बताओ आगरा का लाल कहाँ है, ये बताओ मोहम्मद रसूलुल्लाह कहाँ है। अबू बकर कहने लगे